सर मेरी बात सुने सर, एसी का फ़ायदा भी है और नुकसान भी है। देखिए, फ़ायदा उन लोगों का है जिनके रूम में एसी लगा है, उन्होंने बाहर निकलना है, मतलब कि उनके गिराज हर जगह एसी, जहाँ पे घर में एसी और उन्होंने निकलना है, गाड़ी में बैठ देना एसी, फ़ायदा उनके लिए। हम गरीब लोग हैं, देखिए क्लिनिक पे लगे आके बैठ गए, हम बाहर जाएंगे तो फिर वही हाल, तो हमारी तो टांगें पकड़ी जाती हैं, पहले हम मरीज़ हैं, तो इससे अच्छा है को हम लगाएं ना, चलो बस करो। और अभी आप जा वो तत्ते तवे वाली बात हाँ रिपीट वो कर। देखें, हम मिडिल क्लास में दोबारा दोबारा कर रहे हैं। नहीं नहीं, कोई मसला नहीं। मैं क्या, मिडिल क्लास लोग हैं, गरीब तबका है, घर जाते हैं, हमारा घर जलता है सूरज में, धूप से पकता है, तो इन्हें नहीं करना करने फिर जब घर जाएं तो चार पे भी ऐसे होती है जैसे पता नहीं किसी ने नीचे से कोयले रखे हो, गर्म तपती है, जैसे पंजाबी की कहावत है, तत्ते तवे ते बह जाइदा है, तो फिर भी तेते यकीन नहीं, वैसे चलो बस।